अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कौन कौन अपना वॉच टाइम कंप्लीट करना चाहता है? यकीनन सारे करना चाहते होंगे। आपके लिए दोस्तों आज की वीडियो में दो ऑप्शंस लेके आया हूँ। जो फर्स्ट वाली ऑप्शन है वो ये है कि आपने तकरीबन 4 या 5 माह जो है ना लगातार वीडियोस अपलोड करनी है। तकरीबन 250 या 250 के दरमियान आपने वीडियोस अपलोड करनी है और वो भी आपने क्वालिटी कंटेंट अपलोड करना है। दिन रात मेहनत करनी है, ना दिन की आपको फिक्र होनी चाहिए ना रात की फिक्र होनी चाहिए। आपने नमाज जनाब आपने टाइम पे पढ़नी है, खाना शाना आपने टाइम पे खाना है। इसके अलावा आपने सारा कुछ छोड़ देना है, ठीक है। आपने अपने चैनल को टाइम देना है। ये जनाब फर्स्ट वाली ऑप्शन है, राइट। दूसरे नंबर पे ऑप्शन आपके पास ये है कि आप अपने वॉच टाइम को 2 दिन में कंप्लीट कर सकते हैं। अब जनाब फैसला आपका होगा, मर्जी आपकी है। मेरा काम है जनाब आपको गाइड करना। आपको अगर फर्स्ट वाली ऑप्शन पसंद आई तो आप वो कर लीजिएगा। अगर सेकंड वाली आपको ऑप्शन अगर पसंद आई, ठीक है, तो आप सेकंड वाली ऑप्शन जो है वो अडॉप्ट कर लीजिएगा। दोस्तों चलते हैं मोबाइल फ़ोन की स्क्रीन पे और मैं आपको गाइड करता हूँ, आपको सिखाता हूँ कि किस तरह से आप अपना वॉच टाइम ऑर्गेनिक तरीके के साथ कंप्लीट कर सकते हैं। मतलब कि कोई इधर उधर का वॉच टाइम नहीं होगा, आपका रियल वाला ऑर्गेनिक वाला वॉच टाइम होगा। आपने बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट जनाब कंप्लीट करना है। 1000 सब्सक्राइबर्स जो है वो कंप्लीट करना कोई मुश्किल काम नहीं है यार। एक जो नए से नया यूट्यूबर होता है ना, वो 1000 सब्सक्राइबर जनाब कुछ ही दिन में कंप्लीट कर लेता है, सही है। लेकिन जो असल जो इम्तिहान होता है, जो असल जनाब आजमाइश होती है एक यूट्यूबर की, वो यही होती है कि यार उसने अपने 4000 घंटे वॉच टाइम कंप्लीट करने होते हैं। कब कंप्लीट करने होते हैं? 365 डेज में। दोस्तों 2 तरह के वॉच टाइम होते हैं। बहुत सारे यूट्यूबर जनाब अपने वॉच टाइम जो सिंगल वाला वॉच टाइम है, जो नंबर 1 टाइप है, उसको तो जानते हैं, ठीक है, लेकिन जो सेकंड टाइप ऑफ वॉच टाइम है उसे नहीं जानते। आप भी सोच के हैरान होंगे जो सेकंड वाला वॉच टाइम है वो कौन सा वॉच टाइम होता है। हमने तो एक ही वॉच टाइम सुना हुआ है। दोस्तों आज की वीडियो में आपको मैं बताता चलूँ कि 2 तरह के वॉच टाइम होते हैं। मोबाइल फोन की स्क्रीन पे चलते हैं और आपको मैं बताता हूँ कि आपने कौन से वाला वॉच टाइम कंप्लीट करना है। लेकिन उससे पहले अगर आप इस चैनल पे नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को क्लिक कर लें ताकि आपको फ्यूचर में तमाम वीडियो बर वक्त मौसूल होती रहे। तो आप चलते हैं मोबाइल फोन की स्क्रीन पे। तो दोस्तों मोबाइल फोन की स्क्रीन पे आ चुके हैं। जो सेकंड वाली ऑप्शन है जो फ्री ऑफ कास्ट है, जो कि आप 2 दिन में अपना वॉच टाइम कंप्लीट करेंगे और अपने चैनल को मोनेटाइज करेंगे, वो तो जनाब आज की वीडियो में आपको मैं लाजमी बताऊंगा। आपको मैं पहले बताता हूँ कि कितनी किस्म के वॉच टाइम होते हैं और आपने कौन से वाला वॉच टाइम कंप्लीट करना है। उसके बाद जनाब आपको बताऊंगा कि आपने किस तरह से अपना वॉच टाइम कंप्लीट करना है। ये देखिए जनाब, आपको ये डैशबोर्ड यहाँ पे शो हो रहा है। ये देखिए जनाब, ये मेरा चैनल है, ये जनाब आपके चैनल का डैशबोर्ड है। इसी तरह से जनाब आपने ओपन कर लेना है। बात जो समझने वाली है वो आपने समझनी है, ठीक है। ये देखें जनाब, ये वाला जो वॉच टाइम आपको शो हो रहा है ना, ये ठीक है, ये आपका 28 दिन का वॉच टाइम है, राइट हो गया। अब इस वॉच टाइम में आपकी लॉन्ग वीडियो का भी वॉच टाइम शामिल है और आपने जो शॉर्ट्स अपलोड किए हुए हैं अपने चैनल पे उसका भी वॉच टाइम शामिल है। लेकिन असल वाला वॉच टाइम कौन सा है, जो कि यूट्यूब जनाब रिकॉग्नाइज करता है, यूट्यूब जनाब जिसे एक्सेप्ट करता है, वो वॉच टाइम और है। इस वॉच टाइम को देख के आपने जनाब सेटिस्फाई नहीं हो जाना कि यार यहाँ पे तो मेरा 37,000 वॉच टाइम हो गया, ये तो 37,000 है। सपोज कर लेते हैं आप यहाँ पे 3700 वॉच टाइम हो जाता है, आपका तकरीबन 300 रह जाता है। आप बड़े खुश होते हैं कि यार ये मेरा 3700 वॉच टाइम हो गया। नहीं दोस्तों, इसमें आपके शॉर्ट्स का वॉच टाइम भी इंक्लूड हो सकता है। ये कंफर्म नहीं है। अगर आपके लॉन्ग वीडियोस वाला चैनल है तो यहाँ पे डेफिनेटली वही होगा, लेकिन अगर शॉर्ट्स पे आपको व्यूज आ रहे हैं, जो वॉच टाइम आ रहा है, वो यहाँ पे आपको शो होता है। लेकिन जो असल वॉच टाइम होता है वो मैं आपको लेके जाता हूँ वहाँ पे। लेकिन इस जगह पे बहुत सारे यूट्यूबर को ये भी यार इशू होता है कि यार यहाँ पे डेली की डेली वॉच टाइम हमारा कम होता जाता है। दोस्तों एक चीज़ आपने याद रखनी है, इस पे जब क्लिक करेंगे तो ये देखें, इस पे जनाब मैंने क्लिक कर लिया, यहाँ पे आपको 28 दिन का वॉच टाइम शो होता है। जिनको लगता है कि यार दिन गुजरने के साथ साथ उनका वॉच टाइम कम हो रहा है, इसका ये मतलब नहीं है कि आपका वॉच टाइम उड़ रहा है, चैनल से ही खत्म हो रहा है। ये जनाब आपकी 90 डेज वाली स्लैब में शिफ्ट हो जाता है। मैंने आपको दिखाया 37,000 वॉच टाइम, ठीक है। अब मैंने आपको यहाँ पे दिखाया तकरीबन मेरे चैनल पे अल्हम्दुलिल्लाह 1,11,292 घंटे जो है वॉच टाइम लास्ट 90 डेज में जो है वो देखा गया मेरा चैनल, ठीक है। बात करने का मकसद ये है कि आपकी स्लैब चेंज होती है, आपका वॉच टाइम कम नहीं होता। यानी कि जब 29वां दिन आता है उसमें से 1 दिन का वॉच टाइम कम हो जाता है, आपको 28 दिन का डाटा यहाँ पे शो होता है। लेकिन अब बात करते हैं हम अपने जो असल वाले वॉच टाइम है, जो कि आपने कंप्लीट करना है फॉर मोनेटाइजेशन। ये जनाब आपने जब आप गूगल क्रोम में जाते हैं या लैपटॉप में जाते हैं जहाँ पे आपको मोनेटाइजेशन वाली टैब नजर आती है, ठीक है, वहां पे जाके आपको ये वाला वॉच टाइम शो हो रहा होता है, ठीक है। अब आप ये देख के परेशान होते हैं कि यार वहां पे जो मेरा वॉच टाइम है वहां पे तो मेरा तकरीबन 3700 वॉच टाइम शो हो रहा है, लेकिन यहाँ पे 2800 वॉच टाइम शो हो रहा है। मैंने दोस्तों आपको ये बताया कि जो आपका
असल वॉच टाइम होता है ना वो यही वाला होता है, क्योंकि उस वॉच टाइम में आपके शॉर्ट्स का वॉच टाइम भी होता है और यूट्यूब आपके शॉर्ट्स वाला जो वॉच टाइम होता है उसे कंसीडर नहीं करता और ना ही जनाब इधर ट्रांसफर करता है। इधर आपका जस्ट आपकी लॉन्ग वीडियो वाला वॉच टाइम होता है जो कि ओरिजिनल वॉच टाइम होता है। दूसरे नंबर पे ये क्वेश्चन होता है यूट्यूबर्स के माइंड में, यार यहाँ पे वॉच वहाँ हमारे चैनल पे लॉन्ग वीडियोस ही हैं, ठीक है, वहाँ पे भी हमारा लॉन्ग वीडियो वाला वॉच टाइम है और यहाँ पे भी लॉन्ग वीडियो वाला वॉच टाइम है, लेकिन यहाँ पे कम है। एक बात याद रखिएगा दोस्तों, यहाँ पे आपका जो वॉच टाइम है तकरीबन 2 दिन बाद या 3 दिन बाद अपडेट होता है, ठीक है, कभी कभार हो जाता है, यूट्यूब की मर्जी है 1 दिन बाद कर दे, लेकिन वहाँ पे रेगुलर वॉच टाइम आपका अपडेट होता है। जो यूट्यूब स्टूडियो है वहाँ डेली के डेली आपको नजर आता रहेगा, लेकिन यहाँ पे 1-2 दिन का गैप होता है। आपने परेशान नहीं होना, ये वर्ल्ड वाइड जनाब जितने भी यूट्यूबर हैं सभी का वॉच टाइम यहाँ पे 1-2 दिन बाद ट्रांसफर होता है। ये जनाब आपकी दोनों जो आपके क्वेश्चन है वो क्लियर हो चुके हैं। तो दोस्तों आपको इंतजार होगा कि असल जो पॉइंट है उसकी तरफ अब हम आते हैं कि आप अपने चैनल का जो वॉच टाइम है वो किस तरह से कंप्लीट करेंगे, और वो भी 2 दिन में और फ्री ऑफ कास्ट। किसी किस्म की आपको पेमेंट करने की जरूरत नहीं है। दोस्तों देखें, बात बड़े आपने ध्यान से समझनी है। जब आपके 1000 सब्सक्राइबर्स और 4000 घंटे वॉच टाइम कंप्लीट हो जाते हैं तो आप मोनेटाइजेशन के लिए एलिजिबल हो जाते हैं, आपकी वीडियोस पे ऐड चलना स्टार्ट हो जाते हैं, आपकी अर्निंग आना स्टार्ट हो जाती है, ठीक है। हर बंदा यूट्यूब चैनल किस लिए स्टार्ट करता है? इसीलिए करता है ना कि यार इसको रन करके, इसे ग्रो करके यहाँ से पैसे कमाए जा सकें। तो दोस्तों वॉच टाइम एक ऐसी चीज है जिसको कंप्लीट करते करते जनाब बंदा थक जाता है कि उसका वॉच टाइम कंप्लीट नहीं होता। अब देखें, जो नए यूट्यूबर्स होते हैं, जो जूनियर यूट्यूबर होते हैं, उनके चैनल पे वीडियोस इतनी जल्दी वायरल नहीं होती, ठीक है, लिहाजा उनका वॉच टाइम भी कंप्लीट नहीं होता। जब तक आपकी वीडियो कोई वायरल नहीं हो जाती ना, तब तक समझें कि आपका डेली के डेली 3 घंटे, 4 घंटे, 2.5 घंटे, कभी कभी 1 घंटा, इस तरह से आपको वॉच टाइम आता है। तो साल हाँ साल लग जाते हैं। इस तरह से वॉच टाइम करना बहुत मुश्किल है, ठीक है, जब तक आपकी फर्स्ट वाली वीडियो वायरल नहीं होगी वॉच टाइम कंप्लीट नहीं होगा। अब आप सोच रहे होंगे कि यार हम क्या करें, हमने किस तरह से अपना वॉच टाइम कंप्लीट करना है। दोस्तों मेरा काम है आपको गाइड करना, मेहनत करना आपका काम है, सिला जनाब अल्लाह ताला की ज़ात ने देना है। करना आपने ये है कि जो आपके दोस्त हैं, आपके कज़न हैं या आपके तल्लक वाले हैं, ठीक है, जिनका यूट्यूब चैनल है, अगर नहीं भी है नो इशू, उनसे आपने ये कहना है कि यार मेरा यूट्यूब चैनल है, मैंने अपना वॉच टाइम कंप्लीट करना है। दोस्तों इसके बाद आपको मैं सेकंड ऑप्शन भी देता हूँ, वो जनाब आपको बड़ी पसंद आएगी। आपने क्या करना है, ये जनाब आपने कहना है कि ये यूट्यूब चैनल है मेरा, ये मेरी जनाब प्लेलिस्ट है, ये आपको शो हो रही है, ठीक है। इस तरह से आपने उनको कहना है कि यार ये मेरी किसी भी प्लेलिस्ट पे आपने क्लिक करना है। क्लिक करके आपके पास जनाब ये वाली ऑप्शन आएगी, ठीक है, ये वाली आपने जनाब प्ले ऑल करके सो जाना है, ठीक है, रात को लगा देना है। दिन में तो मोबाइल यूज़ होता है ना, तो वो फिर आपकी वीडियो स्किप हो जाएगी। आपने उनसे कहना है कि यार रात को लगा के आपने अगर रेस्ट करना है, जो भी करना मीन्स के रात को आपने लगा देनी है, ठीक है। आपने तकरीबन 20 से 25 लोगों को कहना है जो आपके तल्लक वाले हैं, हल्का अहबाब में हैं, ठीक है। जितने ज़्यादा कर सकते हैं आप कर लें, ठीक है, लेकिन अगर फ़र्ज़ करें आपके पास इतनी ऑडियंस नहीं है, आपकी इतनी पीआर नहीं है, आपके इतने दोस्त अहबाब नहीं हैं, तो दोस्तों एक तो ये मैंने आपको ऑप्शन दे दिया कि इस तरह से आप करके प्ले ऑल पे करके आप 2 दिन में अपना वॉच टाइम कंप्लीट कर सकते हैं, ठीक है। ये अगर आप कर सकते हैं तो ठीक है, लेकिन फिर भी अगर आपको मसला आता है कि यार आप कहते हैं कि यार मैं कहाँ जाए, देखें दोस्तों मैं पहले भी कहा मेहनत के बगैर कुछ नहीं मिलता। अल्लाह पाक की ज़ात भी उसे पसंद करती है जो मेहनत करके खाता है, ठीक है। एक तो ये ऑप्शन मैंने आपको दे दिया। दूसरे नंबर पे ये ऑप्शन है, आपने मुझे बताना है, कमेंट करके बताना है जनाब। आपने कहना है कि आपने कमेंट में अपना फीडबैक देना है। मैं अपनी कम्युनिटी पोस्ट लगाऊंगा, ठीक है, अपने चैनल पे लगाऊंगा, ठीक है। वहां पे आपने एक ग्रुप जो एडमिन होगा वो आपने मुख्तस कर लेना है, वो आपने वोटिंग करनी है। हम इंशाल्लाह इसको जो है ना वो लॉन्ग टर्म लेके चलेंगे। वहां से हम ऑडियंस पिक करेंगे, लेकिन उसकी भी एक पॉलिसी बनाएंगे, ठीक है, वायलेशन नहीं होगी। उसमें फिर आपने व्हाट्सएप पे रब्ता करके व्हाट्सएप ग्रुप एडमिन में हम देख लेंगे यार किसको एडमिन बनाना है किसको नहीं बनाना। आप में से कोई एक बंदा रिस्पॉन्सिबिलिटी ले ले, ठीक है। फिर उसमें डेली की डेली मैं जनाब आपको पता है, मैं सीधी सी बात है, ठीक है, मेरे पास इतना टाइम नहीं होता, मतलब कि आपके लिए कंटेंट भी रिसर्च करना होता है, वीडियो भी बनानी है, फिर एडिटिंग भी करनी है, सारा कुछ करना होता है। तो मैं जनाब ग्रुप एडमिन नहीं बनूंगा। ग्रुप एडमिन आप में से कोई होगा, वो मर्जी आपकी होगी, आप जिसको वोटिंग देंगे इंशाल्लाह उसको बना दिया जाएगा। लेकिन जो यार मेन मकसद है वो यही है कि आप में से एक सब्सक्राइबर जो है मेरा, उसके चैनल को ग्रो किया जाए, उसका वॉच टाइम कंप्लीट किया जाए, सब्सक्राइबर्स भी कंप्लीट किए जाए और उनके चैनल को मोनेटाइज किया जाए, ठीक है। रिस्पॉन्सिबिलिटी आपने लेनी है। ऑडियंस जो है मैं प्रोवाइड करूंगा, ट्रैफिक आपको मैं प्रोवाइड करूंगा, प्लेटफॉर्म मेरी तरफ से होगा। अब देखें फैसला आपका है, अगर आपको पसंद आएगा फीडबैक आपने जरूर देना। अब यार इसमें वो चक्कर नहीं है कि यार सब्सक्राइब करो आधे घंटे बाद जनाब
अनसब्सक्राइब हुआ होता है, टाइम वेस्ट, वो चक्कर नहीं है इसमें जनाब। फोकस वॉच टाइम पे है, ठीक है। जब ऑडियंस आपके पास आ जाएगी तो इस तरह से डेली बेसिस पे आपने व्हाट्सएप ग्रुप में एक लिंक शेयर करना होगा। आपने जो है वो मतलब कि उसके रूल्स होते हैं, आपको पता है व्हाट्सएप ग्रुप्स के, उसके प्रॉपर जो है ना इंशाल्लाह डिटेल्स अगली वीडियो में बता दिया जाएगा, ठीक है। लेकिन आपने अपना कमेंट सेक्शन में फीडबैक देना है कि इस तरह से अगर कर लिया जाए तो इस तरह से आपके लिए फीजिबल होगा, आपका वॉच टाइम भी कंप्लीट होगा, 2 दिन में जनाब एक चैनल कंप्लीट होता जाएगा। इस तरह से करके इंशाल्लाह हम प्लान करते हैं। तो बकाया आपने अपना फीडबैक जरूर देना है। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ कि आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर पसंद आई तो वीडियो को लाइक कर दें, क्योंकि इसी तरह की वीडियो मैं आपके लिए लाता रहता हूँ। चैनल पर अगर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को क्लिक कर लें, ताकि आपको फ्यूचर में तमाम वीडियो बर वक्त मौसूल होती रहे।